नमस्कार मैं हूँ नवीन और आपको सुनाने जा रहा हूँ अपनी लिखी एक कविता समंदर चला तो बनकर मैं कोमल नदी था जमाने में भहकर मैं पानी आरा हुआ पोछ कर गैरों के गम मैं पीता गया मेरा पानी अब कोई क्यों पूछे मैं तो समंदर बेचारा हूँ बहुत से बंजरों को आबाद मैंने किया बहुत से सपनों को साकार मैंने किया आज भी उमरता हूँ मैं सबकी सिस्कियों पर लौट जाता हूँ इनारों के दिलों में उतर कर वो कहते हैं मैं तो समंदर नकारा हुआ नहीं याद हो तो पूछो दरारों से उन पाउं के ठोकरों से पूछो हर राह पर बिली उन अनगिनत कठिनाईयों से यकी नहीं हो तो पूछो मेरे अंदर के परवतों से मैं तो सबके सड़कों के कंकड बहाता चला था फिर भी मैं तो समंदर हर सड़क का मारा हूँ मैं तो सबके सड़कों के कंकड बहाता चला था फिर भी मैं तो समंदर हर सड़क का मारा हूँ खुदा न करे जिन्दगी में घर्द तुम्हारे कभी सूखा पड़े खुदा न करे आजाए बाढ़ सीवानों में खड़े वो सते हो तो भी मेरा जिक्र करना मना लूँगा बादलों में मेरी पहुच बहुत है क्योंकि मैं तो समंदर आदतों से आवारा हूँ मना लूँगा बादलों में मेरी पहुच बहुत है क्योंकि मैं तो समंदर आदतों से आवारा हूँ दूर से कोसना सही फितरत नहीं जानो मुझे आओ मेरी खिदमत में यहीं टूब कर मेरी आँखों की गहराईयों में तो जहाको धरा पे जब कुछ भी नहीं था मिलो उन यादों को मौन को चाहे तुम कुछ भी नाम दो पर अभी भी समंदर नहीं भुलकड हूँ बहुत चुपरहा पर अबन रहूंगा जिगर के राज सागर के कहूँगा मैं मतलबी हुआ तो पूछता हूँ कसूर किसका है मुझे आजकल नदियां बताती है ये दस्तूर किसका है मांग कर देखो मेरी अशर्फियां समंदर अभी भी नहीं मसर्फी हुआ मुझे आज कल नदियां बताती हैं ये दस्तूर किसका है मांग कर देखो मेरी अशर्फियां समंदर अभी भी नहीं मसर्फी हूँ तो ये थी कविता समंदर अशा है आपको पसंदाई होगी सुनने के लिए बहुत बहुत आभार